हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नेचर एंड एनिमल विद शेख अतीक। दोस्तों, एक बार फिर से हाजिर हूँ आप लोगों के सामने विद माय न्यू वीडियो, न्यू प्लेस। दिस वीडियो इज ऑल ओवर फ्रॉम मध्य प्रदेश, ग्राम नारायणपुरा। वन ऑफ माय फ्रेंड मिस्टर धर्मेंद्र यादव, ओनर ऑफ ग्रेट मराठा गोट फार्म। ये सारे जानवर ग्रेट मराठा गोट फार्म के हैं एंड इनके गोट फार्म में बहुत अच्छे अच्छे नस्ल के बकरी एंड बकरे पाए जाते हैं जो काफ़ी शो क्वालिटी एंड वेरी हेल्दी होते हैं। इनके फार्म में तोतापुरी, सिरोही, सोजत एंड देसी नस्ल के जानवर पाए जाते हैं। छोटे बच्चे से लेकर बड़े जानवर अवेलेबल है और सेल इनके फार्म में। ये मेरा फर्स्ट वीडियो है ग्रेट मराठा गोट फार्म के साथ। सो अभी मैं जस्ट आप लोगों को इनके जानवर दिखा रहा हूँ एंड नेक्स्ट टाइम से कोशिश करूंगा कि वन बाय वन इनके बकरे दिखाऊं एंड उनके रिलेटेड सारी जानकारी आप लोगों को दूं। मिस्टर धर्मेंद्र यादव जी का कहना है कि ये काफ़ी सस्ते दाम में अपने जानवर वो बेच रहे हैं एट वेरी रीजनेबल प्राइस। अभी जस्ट फार्म के जानवर दिखाए जा रहे हैं, सो प्राइस किसी भी एक का बताना पॉसिबल नहीं है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को प्राइस वगैरह सारा बताऊंगा। ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है इनके फार्म में। एंड दोस्तों, और भी ज़्यादा डिटेल्स अगर आप लोगों को मालूम करना है तो दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट करें। मिस्टर धर्मेंद्र यादव जी का सारा डिटेल्स एंड यूट्यूब चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है। सो दोस्तों, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। टेक केयर, बाय फॉर नाउ।